एक होशियार खरगोश था। नाम था टिक्कू। बाकी जानवर दौड़ भाग में तेज थे, लेकिन टिक्कू को विज्ञान पसंद था। एक दिन उसने पेड़ों की शाखाएं, पुराने खिलौने और कुछ जुगाड़ से एक टाइम मशीन बना डाली। सब जानवर हंसे, बोले, खरगोश और टाइम मशीन, मजाक है क्या? टिक्कू ने बटन दबाया और गायब हो गया। कुछ पल बाद वो वापस आया। साथ में लाया एक डायनासोर का छोटा खिलौना, जो वो पुराने समय से लाया था। अब पूरा जंगल चौंक गया। टिक्कू ने बताया कि ज्ञान और दिमाग से कुछ भी मुमकिन है।